के 9:59, 9:59, ऑलमोस्ट 10 AM। और इस वक्त हमने क्रॉस किया है जंगल मड़ियाला। और जंगल मड़ियाला से आपको सुबह बखैर कहते हैं। अल्लाह की ज़ात खैर आफियत रखे। रात तो मुश्किल से गुजरी, क्योंकि एक तो जो एसी में सफ़र करते हैं उसमें 99% लोग वो हैं जिन्होंने कभी शायद सफ़र ही नहीं किया हो। मुझे ऑलमोस्ट पूरी रात उठ के दरवाज़ा बंद करना पड़ता है, और रहा है मुझे, अभी भी मैं बंद करके आ रहा हूँ। गर्मी है और किसी को एहसास नहीं। मतलब जाहिल होना गुनाह है, मगर पढ़ा लिखा जाहिल होना जहन्नुम में जाने के मुतरादिफ है। रात को आपको दिखाया पानी गिर रहा था, जो अभी भी यहाँ से आ रहा है, बट अल्लाह का शुक्र है कि कमरे में नहीं आ रहा था, बर्फ़ पे नहीं गिर रहा था। अमजद भाई रात को आ गए, छापा मारा है उन्होंने। और सुबह भावलपुर पर उन्होंने बड़ा कहा उठते हैं। मैंने साफ कहा कि बिल्कुल नहीं उठते कोई मूड नहीं है उठने का। जहाँ थोड़ी बहुत ठंड महसूस हुई है तो सोते रहें। अभी ZCU 36308 बहुत बेहतरीन चल रहा है, बहुत बेहतरीन। सुबह 10:11 पर फाइनली अप्रोच कर रहे हैं जी खानेवाल जंक्शन। और यहाँ पहुँचकर थोड़ा पता लगेगा, क्योंकि माशाल्लाह बैटरी ऑलमोस्ट डाउन है, जस्ट 18% है। और नेट मैंने भी ऑन किया नहीं है, ना करूँगा। वहाँ पहुँचकर देखते हैं कि कराची एक्सप्रेस 15 अब कहाँ पहुँची। लाइन तो ये रही, सिग्नल सामने है, सिग्नल हुआ है, ऐसे बना हुआ है सिग्नल तो। और अब ये नहीं पता कि कौन से प्लेटफॉर्म पे है वो। वो सामने आ रही है गाइस। कराची एक्सप्रेस पहले निकलेगी, यकीनन पहले निकलेगी। शूटर टाइम आ रही है। कराची एक्सप्रेस का टेक्निकल स्टॉप यहाँ नहीं है, मुल्तान में हो चुका है। हमारा अब यहाँ पर बाकी है, मतलब कराची आगे निकलेगी और हम पीछे। कांटा बना हुआ है, यानी ये लूप कनेक्टर बना हुआ है इसका। जो सामने आ रही है कराची एक्सप्रेस, जो कि बिल्कुल हमारे साथ वाले जो स्टेशन है, प्लेटफॉर्म है, उस पर जाएगी। और ये वो जगह है जो आज तक नहीं बन पाई इनसे, ऐसे वक्त के बच्चे। सुनता जा, शर्माता जा। कराची और
कराची और बिजनेस एक साथ इंटर कर रही हैं। खाने वाले अच्छा जी, मुझे नहीं मालूम वो कौन सी है, लगता मुझे पाकिस्तान एक्सप्रेस भी नहीं है तो ये नहीं पता होगी, वो पहले निकलेंगे। पिछों चढ़ जाओ सारी नहीं मालूम कि कौन सी गाड़ी है, जो समझ नहीं आ रही। अगर एसी इसके आगे हैं तो फिर एसी कहाँ गया इसका? जानबूझ कर सुस्ती का कर रही है। अगर तो AGE30 है तो फिर तो वाकई अलामा है, और अगर अलामा है मतलब यहाँ को बहुत पीछे जाना पड़ेगा, तो हमने जाना पड़ेगा आधा टाइम पीछे गए, मैं बताता हूँ आपको, जस्ट लाइक दिस। तो 6308 जो है वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। यहाँ पर अब होगा इसको चाचू ओ जी ओए प्रो कराची भी आ चुकी है, खलो भी है होता AGE30 सामने जो है वो AGE30 ने क्या धुएं छोड़े हैं। गाइस क्योंकि कुछ नाश्ता पानी कर रहे थे, खाने बाद मुँह हाथ धोया, क्योंकि पब्लिक ने बहुत परेशान करके रखा हुआ है, ज़रा भी उन्हें लिहाज ख्याल नहीं है। खैर 10 बजकर और आई बिलीव 48 मिनट 10:48 हम डिपार्चर कर रहे हैं। सिग्नल पाकिस्तान और हमारे दोनों के हैं। पाकिस्तान के साथ GEU40 है, मुझे उम्मीद नहीं है कि वो जल्दी आएंगे, क्योंकि वो अगर जल्दी आने वाले होते तो मेरे ख्याल में कभी भी कोई और गाड़ी उन्हें क्रॉस ना करती। सॉरी टू से दैट।
ख्याल है जी कि अलामा को इन्होंने यहाँ से भी थ्रू कर दिया है, खुदा ने हिदायत दे। ऐसे कुछ बदबख्त और गलीज किस्म के कंट्रोलर हैं। स्टॉप है। अरे मेरी नॉलेज में ये था कि चीचावतनी का स्टॉप ख़त्म हो चुका है, मगर अब पता लग रहा है कि नहीं। आपको बताता चलूँ ये भी सियासी स्टॉप है। झेलम पे जो मिला है रहमान बाबा को, वो भी सियासी स्टॉप है। तो पॉलिटिकल सेक्रेटरीज होते हैं ना, इनको हिदायत दे, अगर बदबख्ती होते हैं। यहाँ पर कभी लाइन्स होती थी चीचावतनी के, जो अब यहाँ पर ख़त्म होती है। आपको सिर्फ बैक साइड पे थोड़ा नज़र आ रहा है, और थोड़ा फ्रंट पे जाएंगे तो आपको उसका नज़र आएगा टर्न टेबल।
अस्सलामुअलैकुम माई मुकेम्बो। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आपके? आप खैरियत से? ठीक है। क्या नाम है आपका? आज जी है, ये सारे मेरे ही ने। गले मिले, गले मिले, शेर लगे हैं भाई। ओके भाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खैर व आफियत रखे। इंशाल्लाह टूर पे फिर मुलाकात करते हैं वापसी में। आज बाहर बर्फ़ पड़ रही है और हम अंदर जा रहे हैं हीटर ऑन करने टिल नेक्स्ट स्टेशन और क्रॉस। अल्लाह हाफ़िज़। तो फाइनली 2:53 लाहौर शहर क्रॉस कर रहे हैं। लास्ट अपने जिसे कहते हैं ना लिमिट तक को टच किया है, बट एक 9 अप के क्रॉस को मिस मैनेज किया गया तो उस वजह से हम लेट हुए। अदरवाइज़ तो रात को भी खैर थोड़ा सा गड़बड़ की गई, बार बार स्पीड स्टॉपेजेस थे। ठहर की गोट की भी खड़े रहे काफ़ी देर, आधा घंटे कम अज़ कम। ठंडा प्रोग्राम से काम शुरू हुआ है, सिर्फ एक नए डीएस के आने से। ये खबर भी स्टेशन पे पहुंच के आपको देते हैं। सामने 15 अप जो है वो आ चुकी है इस वक्त। वॉशिंग लाइन जो हमसे बेहतर ही चली, खैर इतना लेट भी नहीं रही, वो हमसे ज़्यादा लेट बल्कि हुई क्योंकि वो तो राइट टाइम निकली थी। बट फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह के खैर वाफियत पहुँच गए हैं हम। छोटी सी मुलाकात जो है वो रोड़ी और रोड़ी के बाद फिर खानेवाल, यहाँ दोनों जगह माशाल्लाह मुलाकात हुई। तीन है या सॉरी या 2 है या 4 है। मेन प्लेटफॉर्म पे हम जाएंगे और हम बड़ी खुशी मांग पड़ गई, हम 4 पे जा रहे हैं। आखिरी घंटा था आज वो भी चला जाना, मगर नहीं गया, मनुष्यों ने उधर भेज दिया। पर कोई बात नहीं, अब आ गया है तो आ गया है, तो जा रहे हैं।
तकलीफ हो नहीं सकती, रेलगाड़ थी, इसका टाइम बनता है आने का। सो गाइस फाइनली लाहौर पहुंच चुके हैं और अभी थोड़ी देर में जो है वो ZCU 36308 जो हमें लीड कर रहा था 33 अप पे, वो वॉशिंग लाइन की तरफ गाड़ी और अपने माशाल्लाह चले जाएंगे शेड की तरफ। सफ़र बहुत अच्छा रहा। लास्ट में आकर थोड़ा सा बदमज़गी हुई है कि लोग जो है वो एक चीज़ का ख्याल नहीं रखते जो बड़ा ज़रूरी है। आप लोग अगर चाहें तो ख्याल रखें कि दरख्वास्त है कि आप AC में बैठे ना तो आप सफाई का ख्याल रखिए, खुदारा दरवाज़ों का ख्याल रखिए। ज़रूरी नहीं कि आप खोल के बस खड़े हो जाएं और आपको पता ही ना हो कि पीछे क्या हो रहा है क्या नहीं। अदर दैन दैट माशाल्लाह ठीक है, सफ़र बेहतर था। तो जो भी थोड़ा बहुत मिक्सअप सा रहा है, अब जिसको गलत उलाम में कहते हैं अलूल जलूल, तो एक्सेप्ट करें इसको। आफ्टर 2 मंथ्स जो बना सका बनाया। अल्लाह की ज़ात खैर आफियत रखे, अपना ढेर सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। तब तक के लिए या से अगले जिसे कहते हैं व्लॉग तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।